प्लेयर हमने ले लिया है, VLC प्लेयर है यहाँ पर। तो ऐसा नहीं कोई यही प्लेयर लेना है, कोई भी प्लेयर हो। तो उसमें मैं आपको केवल समझाने के लिए बता रहा हूँ कि जो यहाँ पर वॉल्यूम सेक्शन आपको नीचे दिख रहा है, नीचे राइट कॉर्नर में ये वॉल्यूम सेक्शन। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि वॉल्यूम अभी तो 100% है। तो इसमें जो है इसके आगे भी स्पेस है, यानी कि 100 से ऊपर भी इसमें आवाज़ चली जाती है। तो VLC नहीं, कई प्लेयर ऐसे होते हैं जो अदर प्लेयर हैं, इनमें ये देखिए लाल जो है घेरा आ गया। तो यही पॉइंट है जिससे हमारे इस लैपटॉप के स्पीकर ख़राब हो रहे हैं। तो आपको यही नहीं करना है, यानी 100 से ऊपर आपको वॉइस प्ले नहीं करना है। वहीं पर ये दूसरा जो है विंडो मीडिया प्लेयर, ये देखिए ये इतना बेहतरीन प्लेयर है, यहाँ पर 100 से ऊपर आपकी वॉइस नहीं जा सकती। विंडो मीडिया प्लेयर सभी लैपटॉप में फ्री में अवेलेबल होता है, बस आपको यही प्लेयर यूज करना चाहिए। अदर प्लेयर हालांकि ठीक है, कभी कभार क्या होता है विंडो मीडिया प्लेयर में कोई फाइल प्ले नहीं होती है तो हम दूसरा प्लेयर यूज कर लेते हैं। अगर आप जो है यही विंडोज़ मीडिया प्लेयर यूज करेंगे तो 100% आपके स्पीकर लाइफ टाइम चलेंगे। मतलब आप जब तक आपका लैपटॉप रहेगा तब तक आपके स्पीकर रहेंगे, कभी भी ख़राब नहीं होंगे। लेकिन जब आपकी फाइल इसमें प्ले नहीं होती, आप दूसरे प्लेयर में जो है मजबूरी बस प्ले करते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, थोड़ा वॉल्यूम को 100% से नीचे ही रखना चाहिए, 100% तक रखना चाहिए, उससे ऊपर नहीं रखना चाहिए। ठीक है, बाकी ये प्लेयर जो है विंडो मीडिया प्लेयर मुझे बहुत अच्छा लगता है। फिर भी आपको अगर ज़रूरत पड़ रहा है कि मतलब कोई भी अदर प्लेयर आपको प्ले करना पड़ रहा है, क्योंकि विंडो मीडिया प्लेयर में सभी फाइलें प्ले नहीं होती हैं, तो आप जो ये वॉल्यूम पर विशेष ध्यान दीजिए। ये रेड कलर का आ जाता है, ये आपको मतलब 100% से ऊपर आपको नहीं ले जाना है। अगर 100% से आप ले जाएंगे ऊपर, तो अगर आप नहीं भी ले जाते हैं तो कोई घर में कोई बच्चा खेल रहा देख रहा होता है मूवी, या आपका कोई फ्रेंड देख रहा होता है, तो वो जो है अगर आवाज़ धीमी लगती है तो वो वॉल्यूम 100 से ऊपर कर देता है, क्योंकि उसको अच्छा आवाज़ चाहिए। उससे नहीं मतलब कि क्या ख़राब होगा क्या नहीं। तो बेहतर यही है कि आप ये प्लेयर यूज ही ना करें, आप एक ऐसा प्लेयर यूज करें जो कि विंडोज़ मीडिया प्लेयर, जिसमें आपको कोई ख़तरा है ही नहीं स्पीकर ख़राब होने का। अगर आप ये प्लेयर यूज करेंगे तो कभी ना कभी कोई ना कोई जो दूसरा लैपटॉप यूज करेगा वो आपका स्पीकर ख़राब कर ही देगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके जाइए, जिससे आपको ऐसी ही वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे।